होना चाहिए। 250 का बार है, हाथ से प्रेशर उतर जाएगा। आगे पीछे करिए। इसका प्रेशर उतना रहना चाहिए आगे में भी, लो आरपीएम में भी। लो आरपीएम में देखते हैं बढ़ाते हैं तो बढ़ने लगता है, हाथ से थोड़ी प्रेशर होल्ड कर सकता है। शुरुआत में ठीक आ रहा है, उसके बाद जहाँ जाने लग रहा है।